नमो नारायण। जय महाकाल, जय मां बगलामुखी। सभी मेरे दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। आशा करता हूं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, आपकी आध्यात्मिक उन्नति आगे बढ़ रही होगी। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है भगवान भैरवनाथ की साधना, अचूक साधना बटुक भैरवनाथ की। देखिए, बटुक भैरवनाथ की साधना करने से पहले आपको भैरवनाथ जी का स्वरूप जानना बहुत जरूरी है। कौन है भैरवनाथ और कितने प्रकार के भैरव होते हैं, क्यों मैंने ये बटुक भैरव की ही साधना चुनी। देखिए, श्री भैरवनाथ जी भगवान शिव के प्रिय, विश्वास पात्र, निकट और समर्थ गण हैं। देवताओं की भांति पूजनीय है। प्रत्येक शिव मंदिर की अदृश्य रूप में यही देखभाल करते हैं और जहां जहां शक्ति पीठ होगा, जहां जहां मां दुर्गा का वास होगा, वहां पर भी भैरव जी ही रखवाली करते हैं। इन्हें रक्षक यानी कोतवाल के नाम से भी जाना जाता है। भैरव जी सभी प्रकार की सिद्धियां आपको दे सकते हैं। उनके कई रूप विख्यात हैं, जिन्हें हम काल भैरव के नाम से जानते हैं, रुद्र भैरव के नाम से जानते हैं, बटुक भैरव के नाम से जानते हैं और आगे और भी बहुत सारे भैरव हैं, जैसे स्वर्ण आकर्षण भैरव, आकाश भैरव, श्री सरमेश्वर भैरव। एक बात यहां पर जानने वाली है कि जितने भी तंत्र साधना में लोग हैं, तांत्रिक हैं या वाम मार्गी साधना कर रहे हैं और चाहते हैं कि एक अच्छे साधक बने, तो वो लोग मां काली, मां बगलामुखी, भैरव जी की सिद्धि अवश्य करते ही करते हैं। और तंत्र साधना में बटुक भैरव साधना को भी बहुत महत्व दिया गया है। अब ये बटुक भैरव साधना मैंने इसलिए चूज करी है क्योंकि बटुक भैरव साधना को गृहस्थ लोग भी आसानी से कर सकते हैं, कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है। लेकिन जब भी भैरव जी का नाम आता है तो उनकी आकृति भयंकर देख के लोग डर जाते हैं। लोग डर जाते हैं और उन्हें लगता है कि यह साधना खतरनाक हो सकती है क्योंकि उनका स्वरूप ऐसा है। इसीलिए मैंने अपने आज के इस वीडियो के टॉपिक में और इस वीडियो में भगवान श्री बटुक भैरव जी को चुना है, क्योंकि बटुक भैरव जी भगवान शिव के बाल्यकाल का रूप है, बच्चे के समान का रूप है। बटुक भैरव साधना को आप आसानी से सिद्ध कर सकते हैं क्योंकि जो बच्चे होते हैं उनका मन बहुत ही निर्मल होता है और आसानी से मनाया जा सकता है। लेकिन अगर ऐसी साधना में बटुक भैरव जी रूठ जाए तो मनाना भी मुश्किल होता है, क्योंकि बच्चे ऐसे ही होते हैं। बटुक भैरव साधना से आप अपनी इच्छा पूर्ति कर सकते हैं। भैरव जी का जो शरीर होता है वो श्याम कलर का है, 4 भुजाओं वाले होते हैं, त्रिशूल, खप्पर और नरमुंड धारण किए होते हैं और कई कई जगहों में आप देखेंगे कि इनके हाथ में मोर का पंख भी रहता है। इनका वाहन कुत्ता है। इनकी वेशभूषा शिव जी के समान ही है। शरीर पर भस्म, मस्तक पर त्रिपुंड धारण किए रहते हैं, गले में मुंडमाला और सर्पों से इनका गला जो होता है वो शोभायमान रहता है। भैरव भगवान शमशानवासी हैं। सभी प्रकार के भूत प्रेत, योगनिया, यक्षणिया, अप्सराओं, ये सब इनके अधीन है। अप्सरा साधना में भी सबसे पहले आपको भैरव की साधना करनी पड़ेगी। इसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक विस्तृत वीडियो बनाया हुआ है। अपने भक्तों पर सदैव स्नेह रखने वाले और दुष्टों का संहार करने वाले भैरव आपको सभी प्रकार के कष्टों से बचाते हैं। आपके सभी कष्टों को दूर करके आपको बल, बुद्धि, तेज, यश, सम्मान, धन, ऐश्वर्य, सुख, आनंद तथा मुक्ति प्रदान करते हैं। अब मैं आगे आपको बताता हूं कि कैसे आप भैरव जी की साधना करें। जो भी इस साधना को करना चाह रहा है उसका प्रथम कर्तव्य यही है कि वो सबसे पहले स्नान करके स्वच्छ हो जाए और शनिवार के दिन, किसी भी शुभ मुहूर्त के शनिवार के दिन से रात कालीन का आपको समय चुनना है, 8 बजे का। 8 बजे के बाद किसी भी समय तक, 8 बजे से पहले ये साधना नहीं होगी। 8 बजे के बाद का आप कोई भी समय चुन सकते हैं जो आपके पास समय है। 8 बजे, 9 बजे, 10 बजे, 11 बजे।
साफ काले कलर के कपड़े धारण करके मन वचन और कर्म की शुद्धि भी कर लें और पूर्व की ओर मुख करके बैठ जाएं। अपने सामने आपके इष्ट देव श्री भैरव जी की मूर्ति रखें, यानी बटुक भैरव की मूर्ति ही आप गूगल से डाउनलोड कर लीजिए। जैसे भी चाहें आप मड़वा लें, प्रिंट आउट ले लें, आप रख सकते हैं। अब उस मूर्ति को या मूर्ति जो भी चीज हो उसको आप किसी चौकी के ऊपर कोई अच्छा सा कपड़ा बिछा के, लाल कपड़ा बिछा लीजिए साफ सुथरा, और उसके ऊपर स्थापित कर दीजिए। अब उस चौकी के ऊपर आप गेहूं के थोड़े दाने, रोली, हल्दी, अच्छत यानी चावल को डाल दीजिए। ठीक है। और उसके बाद आप भगवान भैरव की पहले पूजा करिए। पहले इस यंत्र की पूजा करिए, जैसे आप करते हैं वैसे ही करिए। घी का दीपक जला लीजिए अपने ऊपर और भगवान भैरव के ऊपर भी गंगा जल छिड़क दीजिए, उस स्थान पे गंगा जल छिड़क दीजिए। फिर देखिए धूप जलाएं, सिर्फ अगरबत्ती नहीं, धूप का प्रयोग करें। इससे आपका वातावरण जो होगा वो शुद्ध हो जाएगा। अब उसके बाद भैरवनाथ जी की आरती करें। आरती के लिए आप देखिए गूगल का सहायता ले सकते हैं। नॉर्मल आप शिव जी की भी आरती कर सकते हैं, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आपको संकल्प लेना है कि हे भैरव भगवान, सबसे पहले देखिए 3 बार, यानी 3 बार जो है इस मंत्र का जाप करना है आपको। सिर्फ ओम ह्रीम बटुकाय आपू धारणाय कुरु कुरु बटुकाय ह्रीम, ये 3 बार जपना है। उसके बाद बोलना है कि हे भगवान भैरव, जो भी आपकी मनोकामना है उसके लिए मैं इन आपके मंत्रों का जाप करूंगा। अब आप इसका संकल्प ले लीजिए 21 दिन का। 21 दिन की करिए आप साधना, और जितनी आपकी इच्छा है, जितनी इच्छा, 10 माला, 11 माला, कोई ऐसा विधान नहीं है इसमें कि इतनी ही माला आप करें, कोई दिक्कत नहीं है। आप संकल्प ले लीजिए, 7 दिन में ही आपको जो रिजल्ट है वो दिखेंगे, लेकिन आप संकल्प लीजिए। संकल्प लेना बहुत जरूरी है। संकल्प से ये होता है कि हमारा तीर सही निशाने पे जाएगा और किस चीज के लिए, किस उद्देश्य के लिए हम ये साधना कर रहे हैं। तो जितनी आपकी सामर्थ्य है, ज्यादा से ज्यादा मंत्रों का आप जाप करें। अब उसके बाद जो भगवान भैरव हैं उनको प्रणाम करें और अपनी अभिष्ट सिद्धि के लिए अपने हाथ में जल, कुमकुम, अक्षत लेकर इस मंत्र को, यानी जो मंत्र मैं बता रहा हूं उस मंत्र को कहिए कि मैं इसका उच्चारण करूंगा या करूंगी, और उसके बाद ये अक्षत को जमीन पर छोड़ दें और ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः करें। ठीक है। तो ये आपका हुआ पहला स्टेप, यहां तक आप पहुंच गए। अब आपको बताता हूं मंत्र कौन सा है। देखिए भगवान भैरवनाथ की जो साधना है वो बहुत सरल रहती है और इनके लिए नाम जाप सर्वश्रेष्ठ रहता है। इसमें आप नाम जाप का चुनाव कर सकते हैं, जैसे ह्रीम भैरवाय नमः, भैरवाय नमः, ह्रीम भैरवाय नमः। तो उसी तरीके से आपको क्या करना है, देखिए काल भैरव की अगर आप साधना करना चाहते हैं, इसी में काल भैरव की भी हो जाएगी, सेम तरीका रहेगा। तो काल भैरवाय नमः का जाप करेंगे। और अगर आप बटुक भैरव की कर रहे हैं, जैसे आज आप करने वाले हैं, तो आप बटुक भैरवाय नमः की करेंगे। जैसे आज मैं ये वीडियो बना रहा हूं बटुक भैरवाय, तो बहुत से लोगों का सवाल हो सकता है कि भगवान काल भैरव की साधना के बारे में बताएं। तो प्रोसेस सेम ही है, सेम ही तरीका है, बस मंत्र जो है, अगर आप काल भैरव की करना चाहते हैं तो काल भैरवाय नमः, और बटुक भैरव की करना चाहते हैं तो बटुक भैरवाय नमः, इसका आप जाप करें। ओम नहीं लगेगा, ठीक है। ओम नहीं लगाना है आपको, डायरेक्ट जाप करना, क्योंकि ओम के लिए पहले आपको मंत्र की दीक्षा लेनी पड़ेगी और बटुक भैरव की साधना के लिए आपको दीक्षा की जरूरत नहीं है। ठीक है, आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जैसे ही आप ओम लगाएंगे तो आपको सबसे पहले दीक्षा लेनी पड़ जाएगी, और जो दीक्षा देगा उसने भी ओम के 9 लाख मंत्रों का जाप किया हो। तो बेटर है आप सीधे बिना उसके करें, यही अच्छा है। इस साधना को पूर्ण तरीके से सफल बनाने के लिए सबसे पहले आप एक काम करेंगे, जब भी आप मंत्र पढ़ेंगे तो उससे पहले आपको एक विनियोग जरूर करना है। अब वो विनियोग क्या है, देखिए उस विनियोग को सुनिए। ओम अस्य श्री आपुदुदारण बटुक भैरव
मंत्रस्य ब्रह्मदाननिक ऋषिः तिष्ठुप छन्दः श्री बटुक भैरव देवता ह्रीं बीजं स्वाहा शक्तिः भैरवः कीलकं मम धर्मार्थं कामोक्षार्थं श्री बटुक भैरव प्रीत्यर्थम जपे विनियोगः। इसको आप कई बार सुन लें और जब भी ये विनियोग करें अपने हाथ में जल लेकर ही करें और जल को छोड़ दें और उसके बाद अपने सभी शरीर के अंग को छूते हुए आगे इस साधना को बढ़ाएं और भगवान भैरव की साधना करें। ठीक है। और भगवान बटुक भैरव की साधना करने से पहले कोई भी एक राम रक्षा स्तोत्र या हनुमान चालीसा को 7 बार जरूर पढ़ लें। इससे आपके शरीर की रक्षा होगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। वैसे तो बटुक भैरव खुद भी आपकी रक्षा करेंगे। बहुत सी जगहों पे ये चर्चा होती है कि बटुक भैरव जी को नैवेद्य यानी जो चढ़ावा चढ़ता है उसके रूप में मदिरा चढ़ाई जाती है। देखिए, अगर आप तंत्र के साधक हैं, वाकई में एक प्रकांड तंत्र के साधक हैं, तो आप मदिरा चढ़ा सकते हैं। अगर आपने ठान लिया है कि मुझे तंत्र में ही जाना है तो आप मदिरा चढ़ा सकते हैं, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जो लोग वैदिक साधना करना चाहते हैं, तंत्र में नहीं जा सकते हैं, तो वो लोग गंगा जल का भी प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, गंगा जल चढ़ा दें। तो आप देखिए, एक और तरीका है कि अब आती है बात बलि की। बलि के लिए आप नारियल भी इन्हें चढ़ाइए, नारियल अर्पित कर दीजिए, तो इस तरीके से आपकी जो साधना है वो पूर्ण हो जाएगी। तो इस साधना को आप करिए, जो भी आपकी मनोकामना है, आपको 7 दिन में बहुत अच्छे अच्छे दर्शन होंगे। और मन से करिए और एक समय में ही करिए। याद रहे, अगर आपने समय का घोल घाल किया कि कभी 9 बजे कभी 7 बजे, तो इस तरीके से साधना नहीं हो पाती है। आपके लिए पूरा टाइम भरा पड़ा है। आप 7 बजे से 8 बजे से लेकर रात के 12 बजे तक किसी भी समय को आप चूज कर सकते हैं, लेकिन जो भी आप करेंगे वो सेम समय ही रहेगा। माला आप चूंकि शंकर भगवान से रिलेटेड है, शंकर भगवान ही है, तो आप रुद्राक्ष की माला से ही करें। ठीक है। आप सभी लोगों का कल्याण हो, आप लोग सफलता पाएं, आगे बढ़ें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ऐसे ही आपकी मनोकामना पूर्ण हो। नमो नारायण। जय महाकाल, जय मंगलमुखी।